आज देखिए बच्चों, आज ऑल इन वन फॉर इंग्लिश पार्ट सी से चैप्टर 2 देखेंगे। इसके पहले हम पढ़ाए थे आप लोग को वॉवेल साउंड ऑफ ए। आप लोग को बताए थे कि वॉवेल 5 होते हैं, इसको हिंदी में स्वर कहते हैं। एक बार और दोहरा लें, वॉवेल 5 होते हैं ए, ई, आई, ओ, यू। सबसे पहले हम ए का पढ़ाई पढ़ लिए हैं, आज हम पढ़ेंगे ई। जितने वर्ड दिया हुआ है इसमें सभी में ई का प्रयोग किया गया है। रीड एलाउड, देखिए बच्चों, रीड एलाउड है जोर से पढ़िए। रीड मीन्स पढ़ना, एलाउड मीन्स जोर से पढ़िए। आप लोग पहले तस्वीर में देखें, BED बेड, इसको क्या पढ़ेंगे? बेड। बेड मीन्स होता है बिस्तर। देखिए इसमें ई का प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट है DEN डेन। डेन मीन्स होता है गुफा। नेक्स्ट देखेंगे KEY की मीन्स होता है चाबी। उसके बाद EGG एग। एग मीन्स होता है अंडा। जितने वर्ड लिखा हुआ है उसमें सारे तस्वीर में नाम भी लिखा हुआ है और तस्वीर भी बनाया गया है कि आप लोग सरलता रूप पहचान लें। देखिए NET नेट। नेट मीन्स होता है जाल, कोई भी जाल हो, नेट मीन्स जाल। बेल, VELL वेल। वेल मीन्स घंटी। TREE ट्री। ट्री मीन्स पेड़। EYEI मीन्स आँख। देखिए बच्चों, JEEP जीप। जीप आप लोग देखे होंगे, जीप मीन्स जीप होता है। अगला है फ्लावर। इसमें हम फूल पहचान लेंगे कि फूल को क्या कहते हैं। इंग्लिश में फ्लावर कहते हैं, FLOWER फ्लावर। फ्लावर मीन्स होता है फूल। नेक्स्ट है BEAR वियर। वियर मीन्स भालू। VEE मीन्स मधुमक्खी। जितने तस्वीर हैं इसमें तस्वीर भी बनाया गया है और इसमें वर्ड भी लिखा हुआ है, सभी में ई का प्रयोग किया गया है। अब हम देखेंगे एक्सरसाइज में क्या है। आइए, रीड एलाउड एंड एनसर्कल द ऑड वन आउट। देखिए फिर लिखा हुआ है जोर से पढ़िए और एनसर्कल, इनको यानी गोला बनाना है। द ऑड वन आउट, जो एक भिन्न है, जो सबसे एक अलग है। फर्स्ट वन इज डन फॉर यू, पहला आपको करके दिखाया गया है। सबसे पहले EN का प्रयोग किया गया है। जितने वर्ड हैं इसमें EN का प्रयोग किया गया है। जैसे है HEN हेन, DEN डेन, TEN टेन, PEN पेन, MEN मेन, CELL। देखिए सबसे भिन्न है, यानी सबसे अलग है। इसमें EN नहीं है, यानी इसी के ऊपर हमको गोला बनाना है, सर्कल करना है। नेक्स्ट देखें EG।
इसमें जितने वर्ड लिखा हुआ है सभी में ई जी का प्रयोग किया गया है। अब देखें इसमें ई जी सभी में है कि नहीं। ई डबल जी एग, पी ई जी पेग, आर ई डी रेड, एल ई जी लेग, बी ई जी बेग, के ई जी केक। इसमें देखेंगे आर ई डी रेड जो है सबसे भिन्न है, यानी इसी के ऊपर हम सर्कल करेंगे, यानी गोला बनाना है। नेक्स्ट देखेंगे ई डी, इसमें ई डी का प्रयोग किया गया है। अब हम ध्यान से देखेंगे ई डी किसमें नहीं है। एफ ई डी फेट, डब्ल्यू ई टी वेट, डब्ल्यू ई डी वेट, आर ई डी रेड, बी ई डी बेट, एल ई डी लेड। इसमें देखेंगे कि डब्ल्यू ई टी वेट, इसमें ई डी नहीं लिखा हुआ है, टी है, यानी सबसे भिन्न है। इसी के हम ऊपर सर्कल बनाएंगे। नेक्स्ट है ई टी एट, जैसे देखिए एस ई टी सेट, एन ई टी नेट, पी ई टी पेट, बी ई ए आर। देखिए ये लग रहा है सबसे अलग है, इसी के ऊपर हम गोला बनाएंगे। एस ई टी सेट, जी ई टी गेट। नेक्स्ट देखेंगे डबल ई है, इसमें सभी वर्ड में डबल ई का प्रयोग किया गया है। डब्ल्यू ई डबल एल वेल, एफ डबल ई फी, बी डबल ई बी, टी आर डबल ई ट्री, एस डबल ई सी, एफ आर डबल ई फ्री। इसी तरह देखेंगे बच्चे लास्ट वाला लाइन देखें। हाँ इसमें सॉरी देखिए भूल गए हैं, इसमें देखें आप लोग पहले में जहाँ डबल ई है उसी के बगल में डब्ल्यू ई डबल एल है, इसको पहले हम सर्कल कर लें, यानी गोला बनाएंगे, यही सबसे भिन्न है। आइए अब हम लास्ट वाला लाइन देखें। ई डबल एल है, इसमें सभी वर्ड में डबल ई डबल एल है कि नहीं है, ध्यान से देखें बच्चे। टी ई डबल एल टेल, एस ई डबल एल सेल, डब्ल्यू ई डबल एल वेल, बी ई डबल एल वेल, डी डबल ई पी डीप। देखिए डी डबल ई पी लगा हुआ है, इसको पढ़ेंगे डीप, यही सबसे अलग है, इसी के ऊपर हम सर्कल करेंगे। और लास्ट वाला है सी ई डबल एल सेल, इसको ध्यान से देखेंगे, सिर्फ आप लोग को सर्कल बनाना है और पढ़ना भी है। और आज की पढ़ाई में हम समाप्त करते हैं, अगले दिन फिर हम अगला वॉवेल्स का ध्यान देंगे।